गाइस ये है बालामाऊ। तो हेलो दोस्तों, मैं रोहित। तो गाइस पता है मैं आज ना मैं गांव जा रहा था, जो कि मेरे साथ इतनी गंदी आइटम हुई ना, कुछ गाइस बता नहीं सकता। ये जो मेरे हाथ में अभी डाटा केबल आप लोग देख रहे हो ना, ये डाटा केबल गाइस टूट चुकी है। मैंने ना अभी फोन चार्जिंग पे लगाया था ना, तो बैग की वजह से मेरी डाटा केबल टूट चुकी। फोन में बैटरी भी नहीं है मेरी, तो बहुत हालत खराब है। पर क्या करूं, अब तो मैं फाइनली अभी उतर चुका हूं। तो अभी मैं जा रहा हूँ घर जाके कोई डाटा केबल लेके खरीदेंगे गाइस। मैं अभी उतर चुका हूँ बालामाऊ। क्या करो लगा बालामाऊ का पोस्टर गाइस, बालामाऊ में आ चुका हूँ। अपनी शामों में हिस्सा फिर किसी को ना दिया, इश्क तेरे बिना भी